हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चैनल। आपके चैनल में आपका स्वागत है। यदि आपको पुरानी खांसी है और वह मिटने का नाम नहीं ले रही है, आप बहुत सारी दवाइयाँ कर चुके हैं, तो आपको अपना ध्यान खुद से रखना पड़ेगा और अपने खाने पे जो अपना बॉडी सिस्टम है उसको खुद से ठीक करना पड़ेगा। उसके लिए आपको ठंडा खाना बिल्कुल बंद कर देना है, तला थोड़े दिनों तक बंद कर देना है, पानी भी आपको थोड़ा मतलब गुनगुना पीना है और उसमें यदि थोड़ी सी सौंठ डाल के अगर पानी पीते हैं पूरे दिन तो आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो इस प्रकार से आप अपना ध्यान रख सकते हैं। तो खाने का हमारे को अपने आप से ध्यान रखना है। चिकने पदार्थ थोड़े कम कर देने हैं जिससे कि हम अंदर से अपने आप ठीक सकें। आंवले का प्रयोग ज़्यादा करना है, लेमन का प्रयोग ज़्यादा करना है, अदरक का, अजवाइन का, इन चीज़ों का प्रयोग आपको खाने में करना है जिससे कि आपको और लेमन का, जिससे कि आपको इम्यूनिटी मिल सके और आप अपने आप से अंदर से स्वस्थ रह सकें। खाना हमेशा गर्म ही खाना है तो उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। अब यदि आपको पुरानी खांसी हो गई है तो आप प्याज का आधा चम्मच प्याज लें, उसको मिक्सी में पीस के उसको कपड़े से छान लें। आधा चम्मच प्याज का रस, 1 चम्मच शहद, उसको रोज़ाना 3 टाइम आप लें। इससे आपको पुरानी खांसी में फ़ायदा होगा। ये पहली दवा है, यह आप कर सकते हैं। दूसरा है, आप गर्म पानी में चुटकी भर हल्दी डालें, चुटकी भर सौंठ डालें और चुटकी भर काली मिर्च डालें। आपको दूध में नहीं डालना है, पानी में डालना है। आधा कप पानी गर्म करें और उसमें आप ये सब चीज़ डाल लें और उसमें थोड़ा सा नींबू निचोड़ दें और उसको आप और थोड़ा सा गुड़ डाल दें। गुड़ हमारे कफ को कम करता है। तो उसको आप चाय की तरह, मतलब काढ़ा बन गया है ये, तो यह काढ़ा आप 3 टाइम पी सकते हैं जैसी आपकी खांसी हो उसके अनुसार। यदि आपको ज़्यादा है तो 3 टाइम, कम है तो 2 टाइम और बहुत कम है तो 1 टाइम। तो यह हो गया है। इसके अलावा आपको सुहागा आता है बाज़ार से, उसको आपको तवे पे रखना है। तवे पे जब आप उसको रखेंगे गर्म तवे पे, हल्का मतलब कम गैस पे, तो वह फूल के एक फूला बन जाएगा, उसका फूल जैसा बन जाएगा, मतलब मोटा फूल जाएगा। जैसे पानी फूल के कैसा हो जाता है जब हम गर्म तवे पे डालते हैं, इस टाइप से वह फूल जाएगा। फूल के वह मतलब ज़्यादा बन जाएगा। आप उसका चूरा कर लें और उसको आप थोड़ा सा सुहागा शहद के साथ मिला के और उसको लें। कैसी भी खांसी हो आपकी ठीक हो जाएगी उससे। पुरानी से पुरानी खांसी, मतलब अस्थमा तक उससे ठीक हो जाएगा। तो यह तो सब चीज़ें हैं जो मैं आपको बता रही हूँ। इसके अलावा आप गर्म चीज़ों का ही प्रयोग करें। नींबू का प्रयोग, आंवले का प्रयोग, ऑरेंज का प्रयोग और ये कोकोनट वाटर का प्रयोग, इन सब का प्रयोग करते रहें तो इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। और अपनी हेल्थ का ध्यान पहले आपको खुद को रखना है, क्योंकि एक साइड से आप दवाइयाँ लेंगे, दूसरी साइड से आप फिर आइसक्रीम, तला हुआ, ऐसा सब खाएंगे तो उससे आपको ठीक होने में टाइम लगेगा। तो इस टाइप से आप ये दवाइयाँ लें और जब आप ठीक हो जाएं तो दवाइयाँ बंद कर दें। और यह बहुत सस्ता और बहुत अच्छा इलाज है। पुरानी से पुरानी खांसी, कैसी भी खांसी हो, सूखी खांसी हो जिसका बलगम जम गया हो, निकल नहीं रहा हो, वैसी खांसी को भी यह सब आपको ठीक कर देगा। तो आप अपना ध्यान स्वयं रखें और खुद का इलाज खुद करें। आयुर्वेद से, पुराने हमारे वेदों ग्रंथों से आप अपने स्वास्थ्य को ठीक रख सकते हैं और बिना कोई साइड इफ़ेक्ट के। यदि आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन प्रेस करें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशंस मिल सके। और आपके सवाल और सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। थैंक यू वेरी मच।